السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. جی کون پڑھیں گے جی؟ سورة جمعہ کا دوسرا رکوع 9 نمبر آئے. السلام ورحمة الله وبركاته. ايه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ألوغو جو إيمان لايهو إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، جب جمعة کی نماز کے لیے أذان دی جائے، فاسعوا إلى ذكر الله تو اللہ تعالیٰ کے ذکر کی طرف دوڑو. وذروا البيع اور تجارت چھوڑ دو، ذلكم خير لكم، یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے، ان كنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو. یہاں اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری فضیلت جو مسلمانوں کو عطا کی تھی وہ جمعے کے دن کی تھی. یہ دن اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کو بھی دیا لیکن انہوں نے اس کی قدر نہیں کی. انہوں نے یہودیوں نے ہفتے کے دن کو پسند کیا تعظیم کے لیے اور عیسائیوں نے اتوار کے دن کو پسند کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جمعے کا دن دے دیا گیا اور اس کو بے شمار فضیلتوں سے نوازا گیا. کئی ایک اعمال جو اس دن کے اندر مشروع ہیں پہلی قوموں کے اندر یعنی یہود و نصارہ کے اندر تو اس جو ان کو دیے گئے دن تھے اس میں ان کے لیے کوئی اور کام کرنے کی اجازت نہ تھی لیکن مسلمانوں کو اجازت بھی دی گئی دیگر کاموں کی بھی. صرف ایک نماز اور دیگر جو اعمال بر ہیں وہ سر انجام دینے کا حکم دیا گیا. اس میں سے سب سے اہم کام وہ جمعہ کی ادائیگی ہے، خطبہ جمعہ کے اندر شامل ہونا ہے. یاد رکھیں جمعہ ہر بالغ مرد پر فرض ہے، ہر بالغ مرد پر جمعہ فرض ہے. چار طرح کے لوگوں پہ اوپر جمعہ نہیں فرض، وہ رخصت ہے. ایک عورت، نمبر دو بچے، نمبر تین مریض، نمبر چار مسافر. یہ چار طرح کے لوگ یہ جمعے سے مستثنا ہے، جمعے کی فرضیت سے مستثنا ہے. اگر وہ شامل ہونا چاہیں تو ان کو کوئی روک نہیں سکتا، یعنی پابندی نہیں ان پر لگائی جا سکتی کہ بھی مسجد کے اندر عورتیں نہیں آ سکتی جمعہ کے لیے. پابندی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، کہ اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو. جی یہ پوچھا گیا ہے غلام. جی بالکل، غلام پر بھی جمعہ فرض نہیں ہے، غلام پر بھی جمعہ فرض نہیں کیونکہ غلام کا نہیں ہے، کنسیپٹ نہیں ہے، اس لیے نہیں ذکر کیا گیا. غلام پر بھی جمعہ فرض نہیں ہے. اس کے علاوہ مجنون ہے وہ بھی جمعہ پہ نہیں حاضر ہو سکتا، اور چلے وہ تو بیمار ہی کے حکم میں آئے گا نا. وہ کچھ لوگ ہیں کہ جو جمعے پہ حاضر نہیں ہوں گے، باقیوں کے لیے جمعے پر آنا ضروری ہے. اور یہ جمعے پر آنا، جمعے کی جس کو ہم دوسری اذان کہتے ہیں نا، ٹھیک ہے، جس کو دوسری اذان کہتے ہیں، حقیقت میں تو جمعے کی وہی اذان ہے جو پہلی اذان ہے، جس کو ترتیب میں پہلی ہے لیکن شروع ہونے کے اندر وہ دوسری ہے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں شروع ہوئی تھی. تو اس کو بھی آپ کہہ لیں کہ بدعت تو نہیں کہیں گے لیکن اگر نہ بھی دیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. دوسری اذان اس کو پہلی اذان کہتے ہیں، اصل تو وہ جو اذان ہوتی ہے جمعے کی جو اذان کے بعد امام ممبر پر خطبہ دیتا ہے. تو اس اذان کے بعد یاد رکھیں، اس اذان کے بعد کوئی بھی کام کرنا جو جمعہ کے علاوہ ہو وہ جائز نہیں ہے. ایک شخص جو جمعہ کے بعد خرید و فروخت، یہاں پھر خصوص ذکر کیا گیا بدر البیع، کیونکہ عام طور پر انسان کو جمعے کے لیے جلدی آنے سے روکنے والی چیز بیع ہے.
इसके अलावा कोई उस टाइम सोता है वो भी उसके लिए जायज नहीं है, कोई उस टाइम कोई और काम करता है तो वो भी उसके लिए जायज नहीं है। जुमे की तैयारी के अलावा उस टाइम और कोई काम करना जायज नहीं है, ठीक है। अतः कभी सहाबा इकराम जुमे के लिए लेट हो जाते तो वो गुसल भी छोड़ देते थे कहीं, तो जुमे की तैयारी, जुमे के लिए जो फसाऊ का मतलब है कि रगबत के साथ, एहतमाम के साथ जल्दी करना अल्लाह के जिक्र के लिए। जुमे खुतबे जुमे को अल्लाह का जिक्र कहा गया है, ठीक है। इमाम इससे पहले पहले इसके कई एक मसाइल हैं, मुख्तसर मैं इसका जिक्र कर देता हूँ। खुतबा जुमा के लिए इमाम के तशरीफ लाने से पहले जितनी अल्लाह ने तौफीक दी उतनी नमाज पढ़ी जा सकती है, इसकी कोई पहले जो नमाज है कोई मुतय्यर नहीं है रखते, जितनी भी पढ़ेंगे अल्लाह ताला उसका अजर देगा। इमाम आ गया खुतबे के लिए, तशरीफ ले आया है, खुतबे मिंबर पर चढ़ने लगा है, तो उसके बाद फिर नमाज खत्म कर देनी है। फिर सिर्फ वो शख्स ही नमाज आकर दो रखते पढ़ेगा कि जो लेट आया है, जो पहले से पढ़ चुका है वो मजीद नमाज नहीं पढ़ेगा बल्कि वो इमाम की तरफ मुतवज्जे हो जाएगा। और इमाम मिंबर पर चला जाए तो आपस में गुफ्तगू की इजाजत है उतनी देर तक जब तक इमाम मिंबर पर विराजमान होकर अपना कलाम शुरू नहीं करता, जान के बाद जब तक गुफ्तगू शुरू नहीं करता उस वक्त तक इजाजत है, आपस में कलाम किया जा सकता है, उसके बाद कलाम करना ममनू है। आसार इसी तरह मिलते हैं कि सहाबा फरमाते हैं कि जब इमाम का तशरीफ लाना हमें नमाज से रोक देता था और इमाम का बोलना खुतबा शुरू करना ये हमें कलाम से रोक देता था। पर इसमें बड़े आसार मौजूद हैं खुताबा के अंदर लिखे हैं हमने, उसका मुताला किया जा सकता है। तालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये तुम्हारे लिए कहीं बेहतर है अगर तुम जान लो। जी अब ये पाबंदी लगाई है ना कि बे को खरीदो फरोख्त को, पर तमाम फुकहा का इसके ऊपर इत्तेफाक है, अहले इल्म ने इस पर इत्तेफाक नकल किया है कि इस टाइम यानी जुमा के अजान होने के बाद, जो दूसरी अजान जिसको तरतीब में कहते हैं, अजान होने के बाद अगर कोई बै की जाएगी तो वो हराम की बै होगी, वो जायज़ नहीं होगी। लेकिन अफसोस का मुकाम यह है कि हमारे यहाँ बहुत सी दुकानें उस टाइम खुली रहती हैं, जानबूझ के ताखिर की जाती है, बहुत से कारोबार उसी वक्त चमक रहे होते हैं। और इंतहाई अफसोस का मुकाम ये भी है कि हमारे तालीमी इदारे जो ख़ास तौर पे अहले हदीस के खुतबा के टाइम वो भी यानी लेट तक खुले रहते हैं कि हमारा जुमा जल्दी हो जाता है, इसका भी कोई इहतमाम बंदोबस्त होना चाहिए। अल्लाह वाला जी, जहाँ तक किसी का कोई सवाल है तो वो कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम, वालेकुम। मतलब घर पे पढ़ता है और बिल्कुल नहीं जाए नमाज पढ़ने, तो उसका क्या हुक्म है? जुमे जी की नमाज पढ़ने ना जाए और घर में ही खाली नमाज अदा कर दे, तो उसके लिए क्या हुक्म है? जी नहीं, मर्द मर्द की बात कर रहे हैं। जुमे जुमे की नमाज या दूसरी नमाज जो भी नमाज है, अगर नहीं, वो जुमे घर में पढ़ लेता जुमे है की उसका, नमाज जुमे की नमाज अगर वो घर में पढ़ेगा तो फिर वो जोर पढ़ेगा, वो 2 रकत नहीं पढ़ेगा, जुमे की नमाज रकत तो 2 है ना, वो फिर पूरी नमाज पढ़ेगा जोहर की नमाज। अगर वो जोहर की नमाज पढ़ता है और जुमे के लिए नहीं जाता, उसका फर्ज साकित हो जाएगा, लेकिन वो सख्त गुनाहगार होगा एक एक इजाफी फर्ज के छोड़ने पर। इस तरह दूसरी नमाजें हैं वो भी अगर वो घर में पढ़ता है तो उसका फर्ज साकित होगा, यानी उससे जोहर की मिसाल को या असर की या मगरब या फजर की नमाज साकित हो जाएगी, उसकी फर्जियत के मुतल्लिक नहीं उसको पूछा जाएगा। लेकिन उसका एक जो इजाफी वाजिब था एक जमात के साथ पढ़ना, उसके मुतल्लिक उससे बात पुरस होगी, उसके मुतल्लिक उसको हिसाब देना पड़ेगा। तो मर्द के लिए याद रखें कि 2 फर्ज हैं नमाज के, एक तो है नमाज पढ़ना फर्ज है उसके ऊपर, दूसरा उसको जमात के साथ पढ़ना, बगैर उजर से वो जमात को तर्क नहीं कर सकता। अगर उजर के बगैर जमात को तर्क करेगा तो उसका एक फर्ज तो साकित हो जाएगा, दूसरे फर्ज के लिए उसको माफी मांगना पड़ेगा अल्लाह ताला से, ठीक है। औरत के लिए रुख्सत है, बल्कि औरत के लिए तो बेहतर यही है कि वो घर के अंदर नमाज पढ़े, लेकिन ये उन औरतों के लिए है कि जो वाकईतन पर्दा 4 दीवारी के अंदर रहती हैं। एक वो खातून के जो सारे काम बाहर कर लेती है लेकिन नमाज पढ़ने की बारी आती है वो कहती है कि चले मैं घर में पढ़ूंगी,
से ऐसा नहीं करना चाहिए। ये इस चीज के पेशे नजर कहा गया था कि जितनी ज्यादा औरत चार दीवारी के अंदर रहेगी, बल्कि इसकी भी आगे तकसीम की गई है, वो औरत है जो अपने सहन में नमाज पढ़ती है, उसकी उसका सवाब उस औरत से ज्यादा है कि जो बाहर मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने के लिए जाती है। एक वो औरत है कि जो सहन की बजाय अपने घर के जो अंदरूनी कमरे हैं उसके अंदर नमाज पढ़ती है, उसका सवाब सहन में नमाज पढ़ने वाली से के मुकाबले में ज्यादा है। ये तकसीम अहादीस इसके अंदर आई है। दरअसल तो है पर्दादारी, वो अपने आप को ज्यादा जितना छुपा कर नमाज पढ़ेगी उतना ज्यादा उसको सवाब मिलेगा, कि वो अल्लाह के डर से नमाज पढ़ रही है। कि अगर वो, लेकिन उसको रुख्सत जरूर है कि अगर वो मस्जिद में जाना चाहती है, कुछ जिक्र की महफल में जाना चाहती है, वो अल्लाह की बात सुनना चाहती है, तो खवातीन के जो सरबराहान हैं उनको इजाजत नहीं है कि उनको रोकें। ये जी अगेन फ़ाइदा कुदियत सलातु, पस जब नमाज पूरी कर ली जाए, फ़ंतशिरू फिल अर्ज़ी, पस जमीन में फैल जाओ, वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाहि, और अल्लाह ताला के फजल में से तलाश करो, वस्कुरुल्लाह कसीरन, और अल्लाह ताला का बहुत ज्यादा जिक्र करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। नहीं, पहले भी मना किया गया था ना बादरुल बई, है अब वाजरुल बेई से मना कर दिया। आपको ये ना समझे कि जिस तरह यहूदियों ने सारा के लिए सारा दिन की पाबंदी थी, मुसलमानों के लिए भी नहीं। कहा गया कि जब नमाज मुकम्मल हो जाए तुम जुमे की नमाज अदा, अब तुम्हारे लिए रुख्सत है, जहाँ फैल जाओ। अब ये जो अमर है ना फंतशिरू फिल अर्ध, ये इबाहत के लिए है, यानी पहले ममानत थी, ममानत के बाद जो अमर होता है वो इबाहत के ऊपर दलालत करता है। इस तरह है ना तो नहाई तो कुमान ज्यारत ही कबूरी फजूरू हा। अब यहाँ इबाहत मा इस्तेहबाब आ गया है, क्योंकि फइन्ना तुज़क्किरुल आखिरा, ये जो अल्फाज हैं ये बताते हैं कि यहाँ इस्तेहबाब भी आ गया है। और यहाँ क्या है फंतशिरू फिल अर्ध, जमीन में फैल जाओ, यानी ये इबाहत हो गई है पीछे वाली जो ममानत थी उसकी। और वबतगू मिन फज़लिल्लाह, और अल्लाह के फजल को तलाश करो, मतलब भी रोजी रोटी कमाओ बच्चों के लिए अपने लिए, ठीक है। यानी मतलब यह है कि यहूदो नसारा की तरह तुम्हारे लिए ममानत नहीं है, तुम जिस तरह चाहो अल्लाह का रिजक तलाश कर सकते हो, जितना मर्जी तलाश करो, लेकिन नमाज के टाइम तुम बजरुल बई वज़्कुरुल। अब ये नहीं कि तुमने अब नमाज पढ़ लिया तो अब तुम अल्लाह को ही भूल जाओ, वज़्कुरुल्लाह कसीरा, जिक्र इसके दौरान भी फजल को तलाश करते हुए भी तुमने अल्लाह को, अल्लाह की याद को नहीं भूलना, बल्कि कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करना है। उसके अंदर नमाज भी आ जाती है, दूसरी नमाजें को भी पाबंदी करनी है, और बाकी जो जुबानी कलामी जिक्र अज़कार हैं उनका बंदोबस्त भी तुमने करना है, यानी अल्लाह को भूल नहीं जाना। फिर लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। कामयाबी जिक्र के अंदर है, जिक्र की बड़ी फजीलत हदीस के अंदर आई है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस इस तरह है, अला उनब्बियुकुम बिखैरि आमालिकुम व अज़काहा इंदा मलीकिकुम व खैरि लकुम मिन इन्फाक़िज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ा व खैरि लकुम मिन अन तलक़ौ अदुवकुम फ़तज़रिबू आनाकहुम व यज़रिबू आनाकुम क़ालू बला क़ाला ज़िक्रुल्लाहि तआला। फरमाया कि मैं तुम्हें एक ऐसी चीज के मुतल्लिक ना बताऊं जो तुम्हारे लिए, तुम्हारा और तुम्हारे अमाल में सबसे बेहतरीन और सबसे पकीजा है, और तुम्हारे लिए सोना चांदी खर्च करने से भी बेहतर है, और तुम्हारे लिए इससे भी बेहतर है कि तुम दुश्मन से मुठ भीड़ करो और वो तुम्हारी गर्दनों को मार दे, तुम उनकी गर्दनों को मार दो, इससे भी कहीं बेहतर है। साहबा ने कहा क्यों नहीं, अल्लाह के रसूल फरमाया कि अल्लाह का जिक्र करना, अल्लाह की याद, वो हर एतबार से, और नमाज भी अल्लाह का जिक्र है, कुरान भी अल्लाह का जिक्र है, और दीगर अमाल बिर जो है वो अल्लाह का जिक्र है। इसको अपनी जिंदगी के अंदर ले आना, यही कामयाबी की कुंजी है, यही फलाह का जीना है। जी किसी का कुछ सवाल इस बारे से? पढ़िए जी। وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها
जब उन्होंने कोई तजारत या तमाशा देखा तो उठकर उसकी तरफ चले गए। वतरकू फ़ाव इमन, और तुम्हें खड़ा छोड़ दिया। कुल कह दो, मा इंद अल्लाह खैरुम मिन अल्लहवी व मिन अत्तिजारत, जो अल्लाह ताला के पास है वो तजारत और तमाशे से बहुत बेहतर है। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, और अल्लाह ताला तमाम रिज़्क देने वालों से बेहतर है। दरअसल यहाँ एक वाकया की तरफ इशारा है। बारी के अंदर है कि एक मरतबा मदीना के अंदर कहा था, तो एक तजारती काफिला आया जिसमें गल्ला और अनाज बेचा जा रहा था। तो सहाबा कराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे थे खुतबा के अंदर, तो उन्होंने आवाज़ें सुनी जब, तो उठ के चले गए, कुछ सहाबा रह गए पीछे। बस ये सहाबा से गलती हुई तो उठ के चले गए। अल्लाह ताला ने फिर सिर्फ 12 सहाबा पीछे रह गए थे, तो अल्लाह ताला ने फिर उनकी मजम्मत में कहा कि जब उनको उन्होंने देखा एक तिजारत को या लहव को, तो वो उस तिजारती काफले की तरफ भाग खड़े हुए, ठीक है, और आपको खड़ा खड़ा छोड़ दिया। मतलब आप खड़े होकर खुतबा देते थे, इससे ये भी साबित हुआ खुतबा खड़े होकर होता है, और आपको खड़ा खड़ा छोड़ दिया। तो सहाबा इकराम की इस गलती को अल्लाह ने माफ कर दिया। सिर्फ 12 सहाबा रह गए थे, और बाद रिवायतों में आता है उसमें अबू बकर उमर भी थे। अल्लाह वालम उसकी अब इस्तनादी हैसियत क्या है रिवायत की, लेकिन आता है कि अबू बकर उमर रजी अल्लाह वैसे भी इनके लायक है कि वो ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ के जाए। तो बारगाह रसूलुल्लाह सल्लम ने इस पर सख्त जो है ना नकीर फरमाई थी। उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल कर दी कि तुम इस जुमे की खुतबे की अहमियत को समझो। पहले चूंकि उसकी उस तरह अहमियत नाजिल नहीं हुई थी, तभी सहाबा इकराम ने जो है उठकर काफले की तरफ रुख किया। अगर अहमियत पहले आ चुकी होती, या कह लें कि इस तरह की पाबंदियां आ चुकी होती, तो सहाबा कभी भी ऐसा नहीं करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा देते थे, ये इसकी दलील है। वतराकू का कायमा अहले इलम ने इससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे खड़े होने पर यानी इस्तदलाल किया है। वैसे भी सही मुस्लिम के अंदर है कि रसूल सल्लम खड़े होकर खुतबा देते थे। दो खुतबे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते थे, ठीक है, और उन दोनों खुतबों के दरम्यान बैठते थे, यानी जिसको हम सकता सा कहते हैं, थोड़ी देर के लिए मेंबर पर बैठ जाते थे। अल्लाह ताला फरमाते कुल मा इंद अल्लाह खैरुम मिन अल्लाह व मिन अत्तिजारा, जिस अजर के लिए तुम यहाँ बैठे थे, उस अजर को हासिल करने के लिए तुम यहाँ इंतजार करते, तो ये अल्लाह ताला के यहाँ तुम्हारे उस लहव से और तुम्हारे उस तिजारत से कहीं बेहतर था, ठीक है। आमतौर पर जो इंसान को रोकने वाली चीज़ है ना खुतबा के अंदर हाजिर होने से, वो है खेल कूद, दुनिया का तमाशा, दुनिया की मसरूफियात, और दूसरा है तिजारत, लेन देन, कारोबार, दुकानदारी, पैसे की कमाई। ये चीजें इंसान को इससे रोकती हैं खुतबा के अंदर हाजिर होने से। इसकी नफी अल्लाह ताला ने कर दी, ये इससे बेहतर कहीं है जो अल्लाह ताला के पास है तुम्हारे लिए अजर और सवाब, या तुम्हारे ऊपर जो होने वाली रहमतें हैं इसके नतीजा के अंदर वो कहीं बेहतर हैं। अल्लाह खैरुर राज़िकीन, अल्लाह ताला फरमाया कि मैं बेहतरीन रिजक देने वाला, यानी तुम जो रिजक की तरफ की वजह से यहाँ खुतबे से दूर होते हो या खुतबे से पीछे हटते हो जिस रिजक के लिए तलाश के अंदर, तो अल्लाह ताला तुम्हें रिजक पहुंचाने वाला है, तो उस पर भरोसा करो, उस पर तवक्कुल करो, अल्लाह तुम्हें बेहतरीन रिजक दे देगा। किसी का कोई सवाल है जी के मसाइल के हवाले से वो कर सकते हैं। कोई सवाल नहीं, ठीक मोहसिन साहब, कोई तक सवाल नहीं आपका, माशाल्लाह आप तशरीफ लाए हैं आज। जी ये सूरह जुमा हमारी मुकम्मल हुई है, अभी आप जानते हैं हसबे मामूल हमारा जो जुमेरात है, तो
वो जो हमारा अधियान वल फिरक के वाले से हमने कुछ बात करनी है। तो हमारी बात हुई थी फाहमे सलफ के हवाले से, ठीक है। तो आपने उम्मीदें पढ़ा भी होगा जो आपको। इस पर किसी को इश्काल है तो वो पेश कर सकते हैं जी, फाहमे सलफ के हवाले से पर किसी को इश्काल है। दूसरा, जिसको समझ ही नहीं आई फाहमे सलफ होता क्या है वो भी बताएं तो मैं इंशाल्लाह मुख्तसर उसको जिक्र कर देता हूँ। सो फाहमे सलफ की अभी तक समझ ही नहीं आई कि फाहमे सलफ से मुराद क्या ली जाती है। ये फाहमे सलफ से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि आंखें बंद करके किसी की बात को मान लेना, कोई भी हो, काई ना मन काम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई भी ऐसी हस्ती नहीं है कि जिनकी बात हरफे आखर हो जी। ताजुर भाई, आपको कोई इश्काल है तो पेश कर सकते हैं। और किताब भी मैंने आपको एक इरसाल की थी, उम्मीद है आपने पढ़ी होगी। उसके अंदर तकरीबन तकरीबन सारी बातों के जवाब दिए गए हैं, लेकिन उसके अलावा भी अगर कोई आपका इश्काल है तो वो आप पेश कर सकते हैं जी। जी ताजवा साहब, आप सुन रहे हैं जी माशाल्लाह। जी शिक्षक जी कोई मैं इश्काल है सलाम, पक्की या होगी बात? या आप अकेले में करना चाहते हैं, जैसे आप मुनासिब समझे वैसे इसलिए आप आप काबिल। प्रश्न होगी जी शिक्षक। मैं कहें अगर कोई इश्काल है, आप इधर नहीं करना चाह रहे, अकेले में करना चाह रहे हैं तो अकेले में कर लेंगे। अगर आपके पास कोई इश्काल नहीं है आप तो तब बता दें ताकि हम बात को आगे चलाएं इंशाल्लाह। जी शेख आगे आए। मैं शेख साहब वो आपको ये बात जी आवाज़ नहीं आ रही। शेख साहब मैंने अपने आवाज आपकी बिल्कुल मुझे नहीं आ रही, सिग्नल की साहब तकलीफ की वजह से मुझे आवाज आपकी नहीं आ रही। को आप शेयर कर दो उस शेख साहब। मैंने कहा आपकी आवाज बिल्कुल नहीं, दोबारा फरमाइएगा। जी ताजवीर भाई, मुझे कहा दोबारा फरमाइएगा, मुझे आवाज आपकी नहीं आई बिल्कुल नहीं। शेख मतलब आवाज आ रही है अभी? क्या अभी शेख साहब आवाज़ आवाज आ हाँ रही है? जी आपकी आवाज़ आ रही है अभी, फरमाइएगा। जी शेख मतलब मैं शेख साहब ये अर्ज कर रहा था कि शेख साहब आप ये सिलसिला है जो इश्कालात हैं शेख साहब वो फिर मैं आपको पर्सनल में ठीक साहब है ठीक भेजूंगा ठीक है मेल की बेहतरीन। वजह से साहब इंशाल्लाह आप करेंगे पर्सनल के जजाकल्ला अंदर जो है ना फिर खैरा। ये खास तौर पे जो है ना 2-3 दिन के अंदर आप जो है ना लाजमी रब्ता रखें रसूल के अंदर। अगर हम बात भी कर लेंगे, वैसे भी अगर प्रॉब्लम आपको नहीं है हम कॉल पे बात भी कर सकते हैं इंशाल्लाह। शेख साहब 3 दिन तो आने वाले में ज़्यादा ही मसरूफ हूँ। आगे शेख साहब अगर उसके बाद जब आपके पास टाइम मुयस्सर हो। जी जैसे आप कहेंगे इंशाल्लाह वैसे कर लेंगे। तो हम आगे शुरू जी शेख करें जी साहब फिर। जी जी शेख साहब आगे शुरू करते हैं इंशाल्लाह। जी हम आगे शुरू करते हैं। जैसा कि हमने पीछे फाहमे सलफ के वाले से जो है ना हमने बात की कि हर फितने की वजह जो है वो सलफ को छोड़ना है, सलफ को नज़रअंदाज करना, ये हर फितने की वजह बनती है। और सलफ के अंदर सबसे पहले सहाबा इकराम आते हैं, ताबईन आते हैं, मुहद्दिसीन आते हैं। उसमें फिर अब सिर्फ और सिर्फ जो सबक रह गया है ना जी, सच्ची बात है, वो मुआज़ भाई की तरफ से रह रहा है आपका। नवाज भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नमा जी शेख अमवालुकुम मोहतरम मैंने इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना।
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. बाद में समझ आई है? अस्सलाम शेख मोहतरम, आप आवाज नहीं आ रही आपकी। अच्छा, आवाज नहीं आई? फिर तो लतीफे लतीफे का मजा खराब हो गया ना सारा। आवाज नहीं आई आपके। नहीं शेख मोहतरम, वो आप जो है ना वो आयत पढ़ रहे थे, तो बस वो उस वो ही मुझे थोड़ी सी, इन्नमा अमवालुकुम वाउलादुकुम, हाँ जी, इतना। इन दो आयतें मैंने पढ़ी हैं, इन्नमा अमवालुकुम वाउलादुकुम फितना, दूसरी पढ़ी है या अय्युहल लज़ीन, अगली ही सूरत की मेरे ख्याल आयत है वो, या अय्युहल लज़ीन आमनु इन्ना मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वल लकुम फहज़रूहुम। क्या ये आ रही है आगे सूरत शेख वापस। मोहतरम, ये ये देख लिया जी भाई जी दिल जी जी के अब साथ। समझ आ गई, अब समझ आ गई। जी, सिर्फ दलील ही काफी हो गई है शेख मोहतरम। हाँ जी, बस ठीक है, ठीक हो गया, अल्लाह आप पे रहम फरमाए। जी शेख मोहतरम, मैंने जो है ना वो इस पे तकरीबन 9-10 बुक जो है वो डाउनलोड की, तो मेरा यही दिल था कि कोई जो है ना पीडीएफ अच्छी सी ढूंढू और उस पे जो है ना थोड़ा सा सर्च करके तो फिर आगे भाइयों पे के साथ शेयर करूं। तो उस पे मैंने बुनियादी तौर पर पहले जो है वो यहूदियत, ईसाइयत और इस्लाम, इसके ऊपर मैंने कुछ किताबें उर्दू में डाउनलोड की हैं, और मेरी कोशिश ये थी कि बहुत ज्यादा जखीम ना हूँ कुतुब, क्योंकि फिर वक्त भी नहीं होता भाइयों के पास। तो लेकिन तकरीबन 200 सफात, 150 सफात इतने की कुतुब मिली है मुझे। तो इंशाल्लाह आज शाम को वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, फिर जी उनमें आप से सबसे पहले जो ना जो आप जो उसको जो भी फाइंड। किताब आपको अच्छी लगे ना आप मुझे इरसाल किया करें, मैं उसकी फहरिस्त वगैरह देख के ना जरा एक नज़र किया करूंगा, फिर उसका खुलासा ताकि जो है ना पहले बयान कर दिया जाए, और फिर उसको पूरे हफ्ते के अंदर जो है ना जी साथी जो है ना उसका मुताला करें गाहे बगाहे। वो बहुत, यानी वो 150-200 जी सफ़े ज़्यादा नहीं होनी चाहिए बिल्कुल, बल्कि इससे भी कम हो हम उसको छोटा कर देंगे ना, कि ये चीज़ अहम है, ये चीज़ गैर अहम है। ठीक जी है, शेख मोहतरम, इस ये पे थोड़ी मैंने बात। 4 5 बल्कि हो जाएंगे, यहूदियत, ईसाइयत, इस्लाम और कादियानियत, ठीक है, कादियानियत इन पे भी तो, मैंने और कहा। इसके साथ हम इंशाल्लाह राफजियत वो भी मिलाएंगे, ये भी जी इंशाल्लाह शेख मोहतरम, इंशाल्लाह वो वो भी बता दिए करेंगे ना कौन कौन सी बुक्स इस वाले से अच्छी हैं। ये तो चले भी होगी मैंने बात। डाउनलोड की है, 2-3 बुक की है मैंने। अभी जो है ना, चले वो किताबें आप डाउनलोड वगैरह कीजिएगा, मुझे इरसाल कीजिएगा, फिर उसको देख लेंगे। इसको इंशाल्लाह फिर अगले हफ्ते के लिए उठा रखते हैं इस मसले को। तो जी अभी शेख जो है ना मोहतरम, कुछ इंशाल्लाह बातें मकाले के हवाले से वो करना बहुत ज़रूरी है, कुछ साथी कह भी रहे थे, तो जी। मकाले का जो है ना अभी हम जो है ना कुछ फैसला करें। इसमें हर साथी अपनी अपनी राय देगा, मकाला कितने जी पेजेस का, कितने से कितने पेजेस का वो लिख सकते हैं और किस लैंग्वेज में अच्छा लिख सकते हैं। शेख मोहतरम, एक बस ये और ज़रूर है कि चीज, हिंदी ज़बान में ना लिखें, वो हिंदी कोई नहीं पढ़ने आती, वो कैसे होती है। तो बंगला में लिख लें। अच्छा हमारे साथ एक साथी थे ना बंगला के, वो क्या नाम था उनका, अभी भी है या नहीं है पता नहीं, 7वें सेमेस्टर तक बंगला के एक भाई हमारे साथ रहे हैं। जी नहीं होते थे वो, शायद ग्रुप में मैसेज भी करते थे। अच्छा, जी जी वो कहीं जो हमारे मेहमान थे, मौजूद मेहमान बैदुर्रहमान साहब, वही तो नहीं थे? नहीं, ये भी हो सकता है, नाम उनका वैदर मान नहीं था, और कोई नाम था शेख मोहतरम। ठीक है, हाँ अच्छा शेख मोहतरम, एक और चीज में मकाले के हवाले से जो है वो मेरे जहन में आई थी कि इम्तिहान के बाद जो है ना वो हम 2-3 महीने साथियों को दें कि वो उसमें सिर्फ मकाला उनमें लिखे, क्योंकि अभी ये मुताला फिर अपने जॉब्स वगैरह भी होती हैं, तो मैंने देखा कि
लिखना जो है ना वो बहुत मुश्किल हो जाएगा भाई मुझे लिए। कैसे मुश्किल हो जाएगा? उसमें जॉब वगैरह भी होती है ना, मशवरा नहीं, कर लेते हमने हैं मेरे लिए। हमने हमने वैसे ज्यादा लंबा मुताला मुकाला तो नहीं लिखना ना, मुकाला तो हमने ये यही तो तय करना है ना, कितने के सफार का मुकाला जो है ना वो मुनासिब रहेगा अपनी मसरूफियात के एतबार से, और उसी एतबार से हर एक ने अपना जो है ना उनवान भी चूज करना है। टाइम अभी आपके पास तकरीबन 4 से 5 माह है, यानी अभी जी अगस्त जी का शेख आधा महीना जी पड़ा है, अगस्त से सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ये 4 साढ़े 4 माह है, 4 माह इसको लगा लें आप, तो 4 माह है कि अगर आप रोजाना का 4 माह के अंदर दिन कितने होते हैं, 4 3 12 120 दिन होते हैं, तो अगर आप यानी टाइम मुकर्र करें ना कि मैंने ये शेख आधा घंटा या 15 मिनट रोजाना देने हैं, ये आप तय कर लें अपनी जिंदगी के, तो इसमें इंशाल्लाह अल्लाह ताला बरकत डाल देगा। ये बड़ा तजुर्बा की बात है कि जो बंदा दवाम के साथ कोई भी अमल करता है ना, चाहे थोड़ा वक्त दे दे उसको, तो उसमें अंदर बड़ी बेहतरीन इंशाल्लाह उसको फायदा होता है। फिर जो छुट्टी वाला दिन है उसके अंदर बंदा थोड़ा सा टाइम ज्यादा दे देता है, अगर कोई पीछे कमी रह भी गई है, तो इसको आप मुश्किल नहीं बनाए इंशाल्लाह, और नामुमकिन भी नहीं बनाए, इसमें कोई आसानी जी वाली राह जी निकालें मुमकिन जरूर। आप तो हौसले उनके पस्त कर रहे हैं, पहले आपको चाहिए भी है। इंशाल्लाह आप निकालेंगे टाइम। नहीं, इंशाअल्लाह शेख मोहतरम, असल में मैं अपने तजर्बे पे जो है ना वो ये दो तकरीबन 1 हफ्ता गुजरा है, ये वाला ये तो बहुत ही ज्यादा मसरूफियत वाला गुजरा है, तो कोई मैं नहीं, यही जिस सोच रहा था कि जिस बताऊं, चीज के अंदर, तो इन इंशाअल्लाह चीजों के अंदर आपने, इन चीजों के अंदर आपने आपको मशहूर रखा है ना आपने, उनके अंदर 10 मिनट या जी 15 मिनट मुकाले के भी डाल दें इंशाल्लाह। जी हम आपसे गुजारिश इंशाल्लाह करते हैं, आप शेख अपनी नींद के जो है ना 15 मिनट, बाकी टाइम को आप ना छेड़ें, बिल्कुल भी ना छेड़ें, अपनी जो इंशाल्लाह बरकत नींद है ना उनके 15 मिनट जो है ना आप दे दें इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह नहीं, हर कोई राय मशवरा इधर ही देना इंशाल्लाह, ये हमारी क्लास चल रही है इंशाल्लाह, ये क्लास का हिस्सा है। अगर आप कहते हैं तो हम इसको रिकॉर्डिंग ऑफ कर देते हैं, अगर आप जी जी बिल्कुल जी जी मुलाकात, शेख ठीक है रिकॉर्डिंग ऑफ कर दें फिर। नहीं, शेख मतलब रिकॉर्डिंग रहनी चाहिए यहाँ पे 8 अफराद 7 अफराद मौजूद हैं, मेरा ख्याल है वो सारे जो हमारे मतलूब है ना, हमारे ममदू हैं, वो सारे इधर मौजूद हैं, बाकी जो 2 शक्ति वो छुट्टियों पे गए हैं और वो काले के लिए बिल्कुल तैयार हैं, वो सिर्फ आपका इंतजार कर रहे हैं। जी शेख। मैम कौन कौन छुट्टियों पे कौन कौन गया हुआ है? वो कसीम डॉक्टर साहब साहब को छुट्टी, गए हुए हाँ जी हैं? डॉक्टर साहब तो नहीं छुट्टी पे गए हुए? जी डॉक्टर साहब छुट्टी पे गए हैं, और कसीम साहब ने कुछ छुट्टी ली है, जी जी कसीम जी साहब शेख की मसरूफियत है, वो कहते हैं कि जब तक क्लास रात को नहीं हो जाती ना, उस तक वो हाजिर होने से कासिर है। मैंने कहा चले ठीक है, तराटे का रिकॉर्डिंग वगैरह वो सुन रहे हैं, सारी रिकॉर्डिंग सुनते हैं रोजाना, और आपका तकरीबन करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। जी सबसे पहले जी मशवरा, रोल नंबर 1 जी, जी काबिज शेख साहब, मोहतरम, काबिज वो साहब है ना पहले रोल नंबर मेरा ख्याल। निशा साहब माज भाई है पहले नंबर पे, अच्छा, वो क्या माशाल्लाह अब रोल नंबर 2 आ गया है? नहीं, आपने मकाले के वाले से, मैंने तो मकाला लिखने के वाले से आपने कुछ भी नहीं बताया, मकाला ना लिखने के वाले से आपने बताया है। तो नहीं, वो हो गया ना, अब लिखेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह लिखेंगे। सबसे पहले ये सारे साथी इस मसले पर राय दें कि कितने सफात होने चाहिए, अपनी अपनी राय देनी है, किसी के पीछे चाहे लिख के दे दें, कितने सफात होने चाहिए, कम से कम कितने सफात होने चाहिए, पहला तो ये आप दे देना। शेख मोहतरम 150 से 200 सफात तो लाजमी होने चाहिए, हैं 150 से 200।
अकबर, इसका मतलब है फिर आपने नहीं लिखना। क्यों शेख मोहतरम, ये 400 कर देते हैं। वो किसी ने कहा था ना भी, किसी ने कहा चले प्रोग्राम बनाते हैं कहीं जाने का। वो कहते हैं जी कहाँ जाना है जी, जी फलां जगह पे जाते हैं। उन्हें कहा भी इस जगह तो हम हर रोज जाते हैं, हम बहुत दूर का कोई प्लान बनाते हैं। कहते हैं इतने दूर प्लान हमने बना के क्या करना है। कहते बना के भी हमने कैंसिल ही करना है, फिर कैंसिल करना है तो फिर जरा अच्छा बना के कैंसिल करें ना, कि हमने जनाब जी फलां का टूर जो है ना अच्छा कैंसिल तो इसलिए हमने कैंसिल नहीं करना है इंशाल्लाह, हमने लिखना है। तो नहीं मेरा जो प्लान आप था ना शेख कि मतलब हम हमारा जो प्लान था ना, मेरा अपना मेरा तो था कि आप जी बहुत थोड़े सफात बोलेंगे, तो अपने अपने सफात पहले बोले। मुआज भाई ने जो 150 से 200 सफात का कहा है, आप तो किताबों के जुर्मट में बैठे हैं, आप तो लिख लेंगे माशाल्लाह। जी और कौन है जी? शेख मतलब सफात जो हैं, तो जी सफात सफात मोहतरम, ये सफात तो तकरीबन इतने जिस तरह आपने वो पीडीएफ सेंड की थी हम सलफ पे, तो 150 तो कुछ भी नहीं है। तो कुछ भी नहीं होते था, इस तरह के सफात तो चले 100 हो सकता है, लेकिन जो बड़े सफात है ना, जो A4 का मेरा सफा होता है, वो तो अगर आप 150 लिखने लग गए ना, तो फिर पता चल जाएगा उसमें। तो अरे हो जाए ये तकरीबन यही वाला जो सफा हम किताब होता है ना मोहतरम, जो वो हमने जो अभी किताब यानी 21 अच्छा का सेंटीमीटर अच्छा लंबाई हम में, इस चीज को तय कर तो लेते या हैं बाद में कि फिर कौन किस तरह लिखेगा, कौन किस तरह किस चीज किस फॉर्म के अंदर लिखेगा, ये तो बाद की बात है ना। अभी फिलहाल हर साथी अपने अपने, रामवास भाई का कहना है कि 150 सफात होने चाहिए। और कोई साथी क्या राय देंगे इस वाले से, कितने होने चाहिए जो आप अपने एतबार से आपने लिखने के, मैं इतना बआसानी लिख सकता हूँ, यानी अगर मैं लिखना चाहूँ तो इतने शेख सफात में लिख मोहतरम, सकता हूँ। शेख और जिस तरह का इस वो चीज के हमें अंदर ना, सलफ वाला मजमून जी है, यानी कि जिस लिखाई और जितनी लाइनें सतर वगैरह जो भी हैं, जितना फॉन्ट साइज वगैरह उसका है, उस एतबार से 80 सफात ठीक है, 80 100 सफात, 50 70 ठीक है ठीक से 100 सफात तक उस लिखाई में। है। ये मोहसिन साहब अब जो है ना उनवान चेंज कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह मैं मोहसिन साहब इंशाल्लाह इस सवाल का जवाब देते हैं। तो हम पहले इस उनवान की तरफ आते हैं जो हमारा अभी चल रहा है टॉपिक इंशाल्लाह, क्योंकि तो इसके बाद आप आपकी ही बारी है। तो जी हाँ जी, 80 सफात आपके आपने फरमाया, तकरीबन 80 सफात इस बांध में। और आगे तीसरा नंबर किन का है जी? मुसिन साहेब, जी मुसिन साहेब गिनती लिख देना, कितने का आप लिख सकते हैं? ठीक है जी, आगे उम्मीद रहमान साहिबा, आप लिखने कितना लिख सकती हैं? मोहसिन भाई सिर्फ सफात बताने तो आप पैसों का कह दें, 100 रुपया तो हम समझ जाएंगे, ग्राहकों को भी समझ नहीं आएगी।
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. الشيخ مكرم، تبي مقالة لکھانے کوئی اندازہ نہیں ہے کہ جتنا ہو جائے گا. آپ بآسانی آپ نے اپنی مصروفیات کو بھی دیکھنا ہے، وقت کو بھی دیکھنا ہے، اور یعنی گزارا ہو جائے بیسس کو کہتے ہیں نا، اس طرح عارف بھائی نے کہا کہ 50 سے 100 صفحات ہم لکھ سکتے ہیں. جی شیخ محترم، کیا لکھنے سے پہلے تھوڑا مشکل ہے کہنا کتنے ہو جائیں. جی انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. بس ٹھیک ہے، ہو گیا آپ کی طرف سے بھی. جی آگے کون رہ گئے ہیں؟ عارف بھائی عارف بھائی کا ہو گیا ہے، عارف بھائی کا میرا خیال ہو گیا ہے. ہاں جی وہ رہ گئی ہیں فرح کلیم صاحبہ. پہلے یہ سمجھائے گا مقالہ کیا ہوتا ہے اور اس کو لکھنا کیوں ضروری ہے. اچھا اچھا یہ پہلے عرض کرتے ہیں کہ مقالہ لکھنا ضروری کیوں ہے، یا اس کو لکھنے کے فوائد کیا ہیں. دیکھیں آپ نے ابھی تک جو بھی پڑھا ہے 4 سالوں کے اندر، جو بھی آپ نے پڑھا ہے، اس کا آپ کو پڑھنے کا فائدہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں خود سمجھ آ جائے دین کے متعلق، ہم کچھ نہ کچھ سمجھ سکیں، کسی کی بات سمجھ سکیں. دوسرا یہ ہے کہ ہم اس کو ڈیولپ آگے ڈیلیور کر سکیں دوسرے کو سمجھانے کے لیے. دوسرے کو سمجھانے کے لیے ایک تو ہے کہ کلام کا ایک فارمیٹ ہوتا ہے، آپ زبان سے کسی کو سمجھاتے ہیں اور کسی کو افہام و تفہیم کرواتے ہیں. دوسرا آپ کے پاس ایک آپشن ہے قلم کا، کہ آپ اپنے ما فی ضمیر کو قلم کے ذریعے کسی تک منتقل کرتے ہیں، اور یا قلم کے ذریعے یا کی بورڈ کے ذریعے، جو بھی ایک صورت ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر کتنا اہم اور ضروری ہوتا ہے کسی اچھے قلم کار کا ہونا، کسی کو کسی باطل شخص کو جواب دینا، یا کسی کو آپ نے اپنا معافی ضمیر بیان کرنا ہے، اس کے لیے جو خط و کتابت کا طریقہ اور لکھنے کا طریقہ اور کہہ لیں آپ تحریر کا طریقہ، وہ انتہائی ضروری ہوتا ہے. اب مقالہ جو ہے نا، مقالے کے اندر کئی چیزیں آ جاتی ہیں. نمبر ایک، آپ کو لکھنے کے اندر کچھ نہ کچھ مہارت آ جاتی ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بالکل ہر شخص وہ لکھنے سے وہ ماہر بن جاتا ہے اردو کا یا کالا نگار بن جاتا ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن اس کے اندر کافی حد تک مہارت ہو جاتی ہے. نمبر دو، وہ جس عنوان پر وہ لکھ رہا ہے اسے معلوم پڑ اس کو طریقہ آ جاتا ہے کہ اس کی میں نے تحقیق کس طرح کرنی ہے. ٹھیک ہے، اگر مثال کے طور پر مثال دیتا ہوں، اگر کسی شخص نے شیعت کے متعلق مقالہ لکھنا ہے، شیعت کے متعلق یا کسی اور عقیدے کا کوئی تکفیر کے متعلق آپ نے مقال، اس کے اندر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے یہ مواد لینا کہاں سے ہے، میں نے تحقیق کرنی ہے تو کس طرح کرنی ہے، میرے لیے کون سی کتابیں مفید رہیں گی، پھر ان کتابوں کے اندر آپ نے اس کو ترتیب کس طرح دینا ہے. ان کتابوں کے اندر تو بے بہا مواد پڑا ہے. کسی سیانے بندے نے کہا تھا کہ کتاب لکھنے کے اندر یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے لکھنا کیا کیا ہے، اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے چھوڑنا کیا کیا ہے. کیا یعنی یہ چیز بھی میں نے اپنی کتاب میں نہیں لانی، یہ بھی اپنی، باقی سارا کچھ تو آپ نے ایک بار جمع کر لیا، اب اس میں سے کون سا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میری کتاب کے یا میرے مقالے کے یا میری تحریر کے مناسب نہیں ہے، اس کو آپ نے خارج کرتے جانا. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں آپ کے اندر صلاحیت پیدا کرتی ہیں، آپ کے اندر مطالعہ کا ذوق پیدا ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اس چیز کے متعلق چاہے میرے ذہن میں کچھ ہے بھی نہیں ہے، لیکن اتنا کم از کم میرے اور آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ میں نے اس کے اوپر اگر پڑھنا ہے، اس کے متعلق تیاری کرنی ہے، تو وہ کہاں سے کرنی ہے. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر آپ نے وضو کے مسائل پر آپ نے لکھنا ہے یا کسی کو پڑھانا ہے یا کسی کو بتانا ہے، کوئی آپ سے پوچھ لیتا ہے کہ میں وضو کے مسائل پڑھنا چاہتا ہوں، آپ اس کو ریکمینڈ کریں گے نا کون کون سی بکس آپ کے لیے بہتر ہیں. اور مقالے کے اندر یہی چیز ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے جو عنوان ہوتا ہے وضو کا، مثال کے طور پر اس وضو کے عنوان کے اوپر آپ نے کن کن کتابوں سے استفادہ کرنا ہے، اور ان میں سے کن کن چیزوں کو آپ نے لا کر ادھر جمع کرنا ہے، کن کو آپ نے جمع نہیں کرنا. ٹھیک ہے، اس لیے گویا یہ مقالہ جو ہے نا آپ
के अंदर और हमारे अंदर बेबहा सलाहियतें पैदा करता है। अब उसके अंदर जरूरी नहीं है कि हर इंसान जो है वो उसके अंदर कमाल को पहुंचे या इंतहा को पहुंचे, जरूरी नहीं होता। एक मकाला आप लिखेंगे जिंदगी के अंदर, आपको उसका फायदा होगा, यानी मकाला लिखने से पहले और मकाला लिखने के बाद की हालत आपकी मुख्तलिफ होगी, एक जैसी हालत नहीं होगी। ठीक है, मकाला लिखने से पहले, मकाला लिखने के दौरान आपको इतना मुताला हो चुका होगा, आपको इतनी शरह सदर हो चुकी होगी कि आप उस उन्वान पर जिसके ऊपर आपने वाकयातन मकाला लिखा है, ये क्या क्या सिर्फ कॉपी पेस्ट पे मारते हैं उसका कोई फायदा नहीं है। ठीक है, वाकई आपने मकाला लिखा है, आप समझते हैं आपने अपनी गलतियों से सीखा है, आपने गलती की, आप कहते हैं नहीं ये मुझे जुमला अच्छा नहीं लगा, आप उसको खत्म कर देते हैं फिर लिखते हैं, यानी मेहनत करनी है आप, इससे आपके अंदर सलाहियत पैदा हो। और ये हर एक के हमारे इधर फायदा ये है कि हम बाउंड नहीं कर रहे कि आपने इतने इतने सफात का ही लिखना है, हर शख्स के एतबार से, उसकी मसरूफियत के एतबार से, उसकी अपनी सलाहियतों के एतबार से हम उसके लिए मुख्तलिफ सहूलियत देते हैं, हर एक की मसरूफियत अलग अलग है। अब एक शख्स है जो जिस तरह मुआज भाई, उनके पास तो ठीक ठाक, वो 150 सफात भी उनके लिए थोड़े हैं मेरे हिसाब से, वो 150 सफात भी लिख देंगे तो, और उसके मुकाबले में एक मसरूफ तरीन शख्स है वो, या उसका भाई पहली बारी पढ़ा है इस चीज के साथ, या उसको पहले पता ही नहीं था मकाला होता क्या है, अगर उसने मेरे हिसाब से अगर उसने 20 सफात भी लिख लिए ना ईमानदारी के साथ और पूरी कोशिश के साथ, तो उसके लिए कामयाबी है। ठीक है, एक वो शख्स जिसने 150 सफात लिखे और बगैर मेहनत के लिखे, और या 100 सफात लिखा बगैर मेहनत के लिखा, उसके मुकाबले के अंदर जिसने 10 या 20 सफात मेहनत करके लिख लिए ना, अपने कोशिश करके लिख लिए, मुताला करके लिख लिए, तो उसकी कामयाबी है। असल तो यह है कि जस्तजू डालना, आपने आपको रिसर्चर बनाना मुकाले का असल होता है, जो उसका मकसद होता है वो रिसर्चर बनाना होता है। मैंने किसी भी चीज़ पर कलम उठाना है तो उसका उसका माँ लहू व माँ अलैहि ही, उस सब को मैंने मुंजबित करना है, उसको मैंने अखज करना है, उसको मैंने अपने जमा करना है, ताकि मैं अगर किसी को, किसी शख्स को कोई चीज़ दूँ तो फिर वो कामिल हो। अब ये जो कमाल हासिल होता है ना मकाला निगारों को, ये ऐसे नहीं होता आहिस्ता आहिस्ता, एक बार गलती होगी, दो बार गलती होगी, ये मकाला निगार होते हैं ना, या मकाला निगरान होते हैं, सॉरी मुगाला निगार नहीं, मुगाला निगरान होते हैं, ये निगरान होते ही इसलिए हैं गलतियों को दूर करने के लिए। तो आप हिम्मत मारें और कोशिश करें, अल्लाह से दुआ करें, इस्तखारा करें, अल्लाह की मदद को हासिल करें, अनामीन इंशाल्लाह हम आपको, आप ही की सलाहियत और आप ही की मतलब के एतबार से, अगर आप खुद जानते हैं कि मैं इस पर लिखना चाहता हूँ या मैं इस पर लिख सकता हूँ, या कुछ ना कुछ इंसान को किसी चीज़ के ऊपर दस्तरस होती है, वैसे मेरा मशवरा यह है कि आप उस टॉपिक को चूज करने की कोशिश करें कि जिसके ऊपर आपकी दस्तरस नहीं है, ताकि आप उसके ऊपर लिखने की पोजीशन में हो सकें, उसके मुताबिक आप थोड़ा मुताला करेंगे, कुछ समझेंगे, कोई आपको समझ नहीं आएगी आप फिर पूछेंगे, आप जो है ना किसी पोजीशन में जा सकेंगे। मेरा आपको मशवरा है और इंतहाई कह लें कि अदब और एहतराम के साथ मशवरा है कि इस मुकाले को आप सीरियस लें, आपका ये निचोड़ है, पूरे पढ़े जितना आपने पढ़ा है उसका पूरे का निचोड़ है, और इसके अंदर आप इसको यानी आप अव्वल हैसियत दें मेरे हिसाब से। जी, कोई और इसके वाले से कोई बात करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि मुकाला होता किस तरह है, यानी उसमें लिखना क्या होता है। ठीक है, काले के अंदर होती क्या चीज़ें हैं वो इंशाल्लाह हम आपसे शेयर करेंगे। फिलहाल अपने आप को आप ज़हनी तौर पर तैयार रखें कि इंशाल्लाह मैंने ना मुकाला लिखना ही लिखना है, सारे अब इधर जो है ना एक बार लिखेंगे कि हम इंशाल्लाह मुकाला लिखना ही लिखना है, हमें कायनात की कोई ताकत भी हमसे मुकाला लिखने से हमें माने नहीं हो सकती। एक बार आप इधर मैसेज में लिख दें ताकि मेरे दिल को भी सुरूर आए कि वाकई सारे अब एग्री हो चुके हैं मुकाला लिखने के लिए, नहीं तो फिर आधे घंटे के लेक्चर में आपको और दूंगा इंशाल्लाह।
में हम ना घबरा जाते हैं, सही बात है, घबराना नहीं है आपने बिल्कुल भी जी, माशाल्लाह बारिश कभी आवाज भी घबराना नहीं है। कम है या और तेज? बंदा का जी आवाज आपकी बहुत कम आ रही है जी, इंशाल्लाह अल्लाह मजीद फजीद। रही जब आपने तो ना मुझे पर्सनल में सेंड कर दें, या अगर आप में से किसी को जेन में है कि मैं इस पर मुकाला लिख सकता हूँ, ठीक है, तो उसके वाले से आपको इंशाल्लाह पूरी गाइडेंस देने की कोशिश की जाएगी कि आप इसमें किस किताब का मुताला करें, आप इसमें तरतीब क्या रखें। बाकी लिखना आपने खुद है, अब बाकी मुकाला लिखना किस तरह है इसके वाले से इंशाल्लाह मैं 10 या 15 मिनट की इंशाल्लाह अगले हफ्ते के अंदर ना 10-15 मिनट में आपको समझा दिया जाएगा खाका सा मुकाला लिखने, उसमें कौन कौन से उसके अरकान होते हैं मुकाले के, किन किन चीज़ों को मलूज खातर रखना होता है आपने। बाकी आपके जहन में अगर कोई उनवान आपका हो कि आप इस पर लिखना चाहते हैं, आप महसूस करते हैं कि मैं इस पर लिख लूँगा, आप मुझे वो पर्सनल में अपना उनवान सेंड कर दें, मैं इस पर लिखूंगा। अगर आप नहीं आपके जहन में कुछ आ रहा, आप फिर भी आप जिक्र कर सकते हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या मुकाला लिखूं, उस वाले से फिर इंशाल्लाह मैं भी कोशिश करूंगा आपको रहनुमाई करने की। अच्छा दो हजार 22 फरवरी में दो अनुवार पर कलम उठाने का सोचा, वो कलम आज तक ना उठा, मैंने समझा कि वो कलम आज तक ना रुका, वो लिखते ही जा रहे हैं कलम शायद। नहीं मुनासिब कोई मसला नहीं है, कोई भी उनवान हो सकता है, वो उनवान होना जायज चाहिए बस, तो जायज चीज पर आपने लिखना है, कुछ भी हो जाए वो दुनिया के मुताबिक हो, जाहिर है दुनिया की भी किसी मामले को, मतलब खरीदो फरोख्त का कोई मामला है या कोई कोई भी मामला है, उसको आपने जाहिर है किताब सुन्नत की नसूस से ही साबित करना है या उसका रद्द करना है, कोई भी हो एनीवन, आप उसमें नाम सरफ का लिख सकते हैं, आप उसके अंदर कोई बलागत का लिख सकते हैं, आप उसके अंदर कोई तफसीर का लिख सकते हैं, आप हदीस का लिख सकते हैं, आप अकीदे का लिख सकते हैं, आप सीरत का लिख सकते हैं, जिसके अंदर आप समझते हैं कि मैं इसमें यही मेरा ये शौक है। मैंने पहले अर्ज किया कि उसको ना उठाएं कि जिसके जिसको आप आसान समझते हैं, ये नहीं, जो आपका जोक है शौक है उसके ऊपर उठा लें तो मुनासिब रहेगा। लेकिन मेरा मशवरा यह है कि आप उस वो चूज करें कि जो आप समझते हैं कि ये अहम है लेकिन चाहे मेरे लिए मुश्किल, जो आप समझते हैं, जब आप उसको अहम समझेंगे ना तो आप उसकी अहमियत को अपने सामने रखते हुए मेहनत भी करेंगे। ये आपने अल कौलुल फसल फी बयानी अदिल्लत तकदीमी नकली अल अक्ल, ये बेहतरीन है जी, ये क्यों मुनासिब नहीं है कि कादु औलिया अयामी, أياما अयामा मिन النومي يقاظ أولياء الأيام नींद को इसमें दरमियान में क्यों लेकर आए हैं। النوم. شيخ صاحب هماري هماره معاشره سويا هنا تو मैंने कहा इनको जगाना है. अब आप तो नहीं ये बात कर सकते ना, या आप मुजाजी तौर पे सोना मुराद ले रहे हैं। नहीं आप ये जो उनवान आपने लिखे हैं ना ये बेहतरीन है, इसको आप चला सकते हैं, अगर आपने इस पे नहीं लिखा, अगर आपका कोई फाका बना हुआ है तो इसको आप जारी रख सकते हैं, बहुत बेहतरीन उनवान है और डिफरेंट भी है जरा। चलें फिर इंशाल्लाह, कोई किसी ने कोई बात करनी है, कोई मशवरा देना है, कोई दुआ देनी है।
वो दे सकते हैं, फिर वरना हम क्लास खत्म करते हैं जी इंशाअल्लाह। जी किसी को कोई बात नहीं जी, चलें फिर। सुबहानक अल्लाह व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक।